हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल AKS क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग UPSSC द्वारा UPSSC 25 एग्ज़ाम 2016 इससे संबंधित कंप्यूटर ऑपरेटर टाइपिंग तिथि जो जारी कर दी गई है, इसके बारे में इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे इस चैनल पे आने वाली कोई भी अपडेट आप मिस ना करें। साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, और हमारे अन्य वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UPSSC द्वारा जो सूचना जारी की गई है, उसके अंतर्गत आयोग के विज्ञापन संख्या 25 परीक्षा 2016 कंप्यूटर ऑपरेटर सामान्य चयन प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2016 के लिखित परीक्षा में अर्ह पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके टंकण ज्ञान के परीक्षण हेतु टंकण परीक्षा दिनांक 21 जून 2021 को कराया जाना निर्धारित किया गया है। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र व प्रवेश पत्र के संबंध में यथासमय आयोग की वेबसाइट के माध्यम से सूचित किया जाएगा। तो दोस्तों, जितने भी कंप्यूटर ऑपरेटर UPSSC में क्वालिफाई किए थे, जितने भी स्टूडेंट, उनके लिए अच्छी खुशखबरी है। उनकी जो है टाइपिंग टेस्ट 21 जून 2021 को निर्धारित किया गया है, और परीक्षा केंद्र और प्रवेश पत्र के संबंध में सूचित नहीं किया गया है। इसकी सूचना समय आने पर आयोग की वेबसाइट पर जारी की जाएगी। तो दोस्तों, जितने भी अभ्यर्थी कंप्यूटर ऑपरेटर के टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई हुए हैं, वो अपनी तैयारी को मजबूत कर लें, और 21 जून 2021 को उनका टाइपिंग टेस्ट कराया जाना निर्धारित किया गया है। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, और दोस्तों के साथ ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें, जिससे इस चैनल पे आने वाली कोई भी अपडेट आप मिस ना करें। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब अगले वीडियो में मुलाकात होगी। धन्यवाद।